Hi everyone, welcome. Just checking my connections. Hi everyone, welcome. Hello, salam, namaste, sat sri akal to everybody who's joining. Thank you, Neerja ji. Thank you. Thank you, Gorti ji, for joining. I'm waiting for my guest. Click magic. So, I'm here again yet with a new series of my chat show on What's Your Story by Madhvi. And as you all know, that here different personalities from different segments, celebrities, they all join and speak their heart out, you know, absolutely unplugged and candid. कह सकते हैं कि हमें उनकी अनकही अनछुई कुछ खट्टी मीठी बातें सुनने को मिलती हैं उन्हीं की जुबानी. लेकिन आज मैं एक ऐसी एक्ट्रेस के बारे में बात करने जा रही हूँ या आपको उनसे रूबरू कराने जा रही हूँ. When 9 years old, she was into the industry and she has done many serials. She is into Dollywood. She has done Bollywood now. She's done movies. And especially she's an award-winning actress in Gujarati movie. None other than Bhakti Rathorji. So, her favorite serial, which is being recently telecasted on Sony, is Bakarwadi. And I know everybody, all the fans are watching and waiting for her. Even I'm waiting for her to join. So, and I feel that she should be joining very soon, very soon, very soon. Let me check, where is she? Just checking. She's here. I'm just checking. Sorry, I can't see her. Okay, she's come here. Waiting for Bhakti ji to join. Bhakti ji, welcome to my show. Thank you, we were all waiting for you, and I was telling about you that you have done so many roles, important roles in films, Dollywood, Gujarati movies, serials, what all you have not done. And of course I know you are award winning too. So I do watch Gujarati, but very less. I know you are a theater artist too. So I would like to know more about you, and of course your fans, your viewers are all waiting for you, you know, besabri se ki hum Bhakti ji se kuch unke bare mein janne ko milega. So how are you feeling, ma'am, today? I'm feeling very fresh. I'm very excited to meet everybody on this show, and I'm very excited to answer any queries that you may have on behalf of everybody that's there. Okay, so how do you feel about my show, What's Your Story by Madhvi? What's your reviews on that? It's a wonderful show. It's a great initiative, especially in a period like this, jahan sab log lockdown mein hain, kafi log apne pasandida kirdaron ko, apne pasandida kalakaron ko miss kar rahe hain. I'm receiving a lot of messages. बहुत दूर दूर से, मतलब अब्रॉड फ्रॉम वेरियस कंट्रीज, आई एम रिसीविंग मैसेजेस एंड फोन कॉल्स दैट दे आर मिसिंग वाचिंग अस. मिलना चाहते हैं. यस यस, इट्स अ ग्रेट इनिशिएटिव टू कनेक्ट अ फ्यू ऑफ देयर लविंग स्टार्स टू देयर ऑडियंसेस. इट्स ग्रेट. आई एम सो एक्साइटेड. I think we have some connection issues going on. I can't hear you so properly. Can you hear me now?
I stopped hearing you, and now I can hear you. Okay. But I heard that you said something good about the show, that, you know, especially lockdown is there, and people want to. Yes, I don't mind repeating. I'm saying that it's a great initiative that aap audiences ko unke pasandida kalakaron ke sath connect karne ki koshish kar rahe hain is pandemic, is lockdown ki situation mein. It's great. Thank you so much, ma'am. And especially aap log bhi, you know, coming to my show in itself is a big, big, you know, thanks to you. It's our pleasure. So let's start, Bhakti ji, with your childhood life. How were you as a kid? Naughty? Yes, very naughty. I was a very restless kid. Ek jagah par tikna, ek jagah par tikna mushkil hota hai. You can't make me sit down and do something for very long. बहुत देर तक आप मुझे किसी एक गेम पर, एक किसी एक प्रोजेक्ट पर या किसी भी एक काम पर नहीं बिठा सकते. इवन इफ आई एम वॉचिंग, ये आज भी है. तो उसका मतलब आपके कैरेक्टर रोल जो आप चूज करते हो वो चुलबुले और खट्टे मीठे ही होते हैं. सो दैट्स फाइन, दैट्स भक्ति राठौर एज भक्ति, राइट? दिस इज व्हाट यू आर. I think as an artist, मैं हर एक कैरेक्टर में अपने अंदर का कुछ डाल देती हूँ, थोड़ा बहुत. उससे वो कैरेक्टर में एक पर्सनल टच आ जाता है. ऑफ कोर्स वो कैरेक्टर में वो स्कोप होना बहुत जरूरी है. जैसे कि मैं सिर्फ नॉटी नहीं हूँ, मैं सीरियस भी हूँ, या मैं इमोशनल हो सकती हूँ, या मैं ह्यूमरस हो सकती हूँ, आई कैन बी फनी. सो मैं मेरे अंदर, एक इंसान के अंदर बहुत सारे क्वर्क्स होते हैं बाय नेचर, बहुत सारी क्वालिटीज होती है, डिसक्वालिटीज होती है. उसमें से एक एक चीज अगर आप अपने हर एक कैरेक्टर में थोड़ी बहुत डाल दे तो वो बहुत रियल हो जाता है, एक पर्सनल टच आ जाता है. तो यू कैन से दैट ईच ऑफ माय कैरेक्टर समवेयर हैज अ लिटिल बिट ऑफ मी इन इट. ऑफ कोर्स. ओके, दैट्स ग्रेट. तो हु एल्स इज देयर इन योर फैमिली, मैम, अपार्ट फ्रॉम यू? ऑफ कोर्स I have my parents, my mother, father, and I have a younger sister jo mujhse takriban काफी साल छोटी है. ओके जी. एंड आई गॉट मैरिड रिसेंटली, मुझे तकरीबन साल भर में शादी हुई है. सो नाउ कांग्रेचुलेशंस, आई वाजंट अवेयर. कांग्रेचुलेशंस, थैंक यू. इसलिए नाउ आई हैव टू फैमिलीज. मेरी इन-लॉज की जो फैमिली है इट्स very huge. I am so happy to have such a huge family. Apart from me, my husband and my mother-in-law, we have other 37 people in the family. We don't live together. but I'm sure you can manage them. Nahin, when there is see, very honestly, no, if you enter any relationship very honestly, आप बहुत ईमानदारी से किसी रिलेशनशिप में एंटर करते हो ना, तो फिर आपको उसे मैनेज नहीं करना पड़ता है. आप वो अपने आप प्यार में बदल जाता है. हाँ, यू मीट हैंड्स. इट्स नो मोर अ डील. इट्स मोर ऑफ यू नो, कभी आपने एडजस्ट कर लिया, कभी उन्होंने एडजस्ट कर लिया. एंड जब ऑनेस्टी और ट्रांसपेरेंसी होती है ना, तो आप सारी चीजें, इट्स नॉट manage is such a negative word for family, you know. Pata Bhakti ji, aisa kyun hota hoga? I don't know about others, lekin aapke sath main bol sakti hu because you have such a sweet nature. That's the reason. But I really think honesty is the key to all the relations. All the building up all the relations. Ha, aap riksha mein baitho तो आप 10 मिनट की राइड में वो रिक्शा वाले के साथ आपका 10 मिनट का एक रिलेशनशिप है. यू लुक एट इट एज अ वाइडर पर्सपेक्टिव. तो वो रिक्शा वाले के साथ अगर आप ऑनेस्टली बिहेव करते हो तो आपकी राइड आसान हो जाती है. लाइक यू आर नॉट मेलिस, यू आर नॉट बैड, यू आर नॉट थिंकिंग ऑफ, यू नो, यू नॉट, यू डोंट थिंक, जस्ट बी योरसेल्फ. सिमिलरली व्हेन यू गो टू योर वर्क प्लेस, आप जहां कहीं भी काम कर रहे हैं, आप वहां पे ऑनेस्ट रहते हो तो एवरीथिंग, आई थिंक एवरीथिंग गेट्स सॉल्वड ऑन इट्स ओन.
फिर अब बिल्कुल ठीक कहा आपने, क्योंकि क्योंकि ये रिक्शे वाले का एग्जांपल, आई एम इंटरफेयरिंग इन बिटवीन, बट आई नो अगर आप किसी रिक्शे वाले को बोलो ओ भैया इधर सुनो, और अगर आप बोलो भैया प्लीज हमको यहाँ छोड़ दीजिए, यू नो दैट दैट टोन इटसेल्फ शोज योर लव, यू नो योर अफेक्शन, दैट योर अफेक्शनेट पर्सन, एंड आई फील दैट यू हैव दैट इन यू. और नहीं भी है तो मुझे आपकी बचपन की, लेट्स कम बैक टू दैट क्वेश्चन, कि आपने फर्स्ट रोल कब स्टार्ट किया था एज अ चाइल्ड आर्टिस्ट? आई नो यू स्टार्टेड इन यू नो व्हेन यू वर अ किड. सी ऑनेस्टली फर्स्ट रोल वाज अ नॉन कमर्शियल थिंग, इट वाज इन स्कूल एंड आई वाज यू नो हाउ यू कीप हैविंग एनुअल फंक्शंस, है ये है वो है, एंड माय स्कूल वाज वेरी इनटू स्किल्स एंड एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज. They would make you participate in various competitions they would hold. So, मैंने सबसे पहले वहाँ से I think शुरू किया था acting in school. And they used to book a proper auditorium. Some I'm sorry, karke. some of your fans is writing missing Bakharwadi team. I am missing Bakharwadi too. So, school mein we were doing a play in the school. And I happened to get a chance of a very small role. And I was so super excited that by the time we finished the rehearsals of some good 15-20 days, I was so into the play that I also started part writing it. My role started becoming bigger and bigger day by day. And I also started partly directing it. And by by the time the play was ready, it was almost I had so many things to do in it, and I was so happy. It was more about getting to do. वो जो hunger होती है ना कि मुझे ये पसंद है और मुझे करने मिले, that's all that is needed. तो आपका काम अच्छा निकलता है. So I think that is how I started my first. I did my first acting role, like as in. In school. So I don't take मैं अपने roles में differentiate नहीं करती कि इसके लिए मुझे paid, I was paid for this and I was not paid for that, so I won't count that and I will count this. नहीं, a role is a role for me, regardless of whether it was commercial, professional or not, whether it was just a competition, it was just a festival, I don't know, but my role is my role. So that was my first. That's it. And then how did it come to, you know, cinema and theater? How did it come there? The stone started rolling, very honestly. Aap jahan cha wahan raha, aapki jahan badhne ki ichha hoti hai, you don't realize, but you keep taking steps that side. And I was always very sure from a very very young age ke banna to yahi hai, this is going to be my profession. It's not just my passion. My passion is going to be my profession. And I will learn. आपको कोई भी काम करना उसके लिए सीखना तो पड़ेगा. जरूरी नहीं है कि आप स्कूल में जाके सीखें. आप अपनी तरह से अपने आप को एडुकेट कर सकते हैं. आपको आपका जो काम मिलता है या आपको एक्सपीरियंसेस होते हैं वो आपको एडुकेट करते हैं. सो माई एक्सपीरियंसेस एडुकेटेड मी, माई फेलियर्स एडुकेटेड मी, माई सक्सेसेस डिड, पीपल एडुकेटेड मी, देयर वर बुक्स. You can't believe how I read. I eat books. I can finish off I don't know how many books in a week. I can't keep a count also. So you read, you watch a lot of stuff. Fortunately, mera profession aisa hai ki mujhe dekhne ko mil jati hai. A banker does not get to see another banker working, but an actor gets to see another actor working. To wo mere liye bahut bada plus point hai mere profession mein. तो आप वहां से सीखते हो. देयर सो मेनी सोर्सेस टू लर्न. भक्ति जी, समबडी इज आस्किंग यू दिस थिंग्स. या यू डिड इन लॉकडाउन. व्हिच न्यू थिंग्स? आई थिंक आई विल टेक दिस क्वेश्चन. दैट्स सो स्वीट. न्यू बोलिए बोलिए. मैंने कौन सी नई नई चीजें की? मैंने ग्लास पेंटिंग कोशिश की है. मैंने गार्डनिंग शुरू किया. या आई न्यू नथिंग अबाउट गार्डनिंग. मुझे कुछ नहीं पता था. मैंने स्क्रैच से गार्डनिंग किया और आज मेरे पास काफी प्लांट्स हैं और मैं मेंटेन कर पा रही हूँ. आई एम लर्निंग. हमारे शो में एक एक्ट्रेस है जो निर्मिति का रोल प्ले करती है.
उसका नाम है तारका. शी इज वेरी गुड विद प्लांट्स. उनका नॉलेज बहुत अच्छा है, तो मैंने उनसे बहुत गाइडेंस लिया, उनसे हेल्प ली होगी आपने. राइट राइट राइट. और मैंने कुछ एप्लीकेशंस डाउनलोड की जो मुझे गार्डनिंग में हेल्प कर. मतलब आई डिड ऑलमोस्ट एवरीथिंग टू मेक माय प्लांट्स सरवाइव. मैंने कुछ प्लांट्स को मरते हुए भी देखा. इट वाज वेरी सैड. बट मैंने गार्डनिंग की जहाँ मेरे पास पुदीना, मिर्चियाँ, तुलसी, बेटोनिया, बेगोनिया, roses, I have some Chinese flowers, mogra, I have money plant, I don't know, I have so many, I have sunflowers, zarberas, shoe flowers, I have a lot. So maine ye sab plant kiya. So aapne bahut kuch kar liya. And Nisha ji ko I would like to thank him ki ma'am iske baad aap mujhe bhi sikhayega. आप मुझे भी सिखाएगा. थैंक्स फॉर दिस क्वेश्चन. एंड आई व्हाट डू यू नो गेन सम नॉलेज फ्रॉम यू टू ऑन दिस. हां, मैंने दैट्स वेरी नाइस. कुकिंग इस तरह की है कि मैंने एक भी डिश रिपीट, ऑलमोस्ट एक भी डिश रिपीट नहीं की है. आई हैव कुक्ड सो मच. आई हैव कुक्ड फॉर माय लाइफ. इज अ वन. ओके, सो देयर आर. ओके मैम, फाइन फाइन फाइन. सो आई थिंक हिज क्वेश्चन इज बीइंग आंसर्ड. विल रिमूव इट. या सो ठीक है मैम. आपने आई हर्ड दैट यू गिवन योर फर्स्ट शॉट इन क्योंकि सास भी कभी बहू थी एज अ चाइल्ड आर्टिस्ट. यस यस. वो किस उम्र में था एंड हाउ डिड यू गेट इनटू इट? आई थिंक आई वाज 11 और 12. आई डोंट नो. इट वाज 2002 इफ आई एम नॉट रॉन्ग. इट वाज माय फर्स्ट जॉब. अब तो मुझे भी याद नहीं है कि हाउ डिड आई गेट देयर. इट्स बीन सो लॉन्ग. पर वो पहली बार मैंने कॉन्शियसली कैमरा फेस किया था. माय मदर हैड गॉट मी द जॉब. आई रिमेम्बर वेरी क्लियरली. शी हैड वर्क्ड वेरी हार्ड, सो इट वाज मोर हर क्रेडिट देन माइन. उनका मुझ में विश्वास ज्यादा था. ज्यादा शी एंड 11-12 साल की उम्र में हाउ डू यू नो हाउ टू स्ट्रगल. I have struggled. I won't say कि मुझे किसी ने किसी शादी में देख लिया and you know मुझे offer दे दी and all that nonsense. I'm not going to put up. I'll tell you very honestly, okay. It's a hardcore struggle, like any other job. It requires a lot of discipline and patience and everything, learning and all. So my mother did most of it on my behalf when I was a child, and she taught me all of that as I grew up. So she struggled for the role. मुझे I was playing Tulsi's daughter Shobha का childhood. Okay. She was on peak that time. So I was like yes. An overnight. My mother is sending me kisses in the comments. Oh, Neela Soni. Thank you, ma'am. Hope you're watching and you're liking it. She is my biggest critic. She is my biggest critic, my biggest teacher. She's wonderful. That's good. So, how many auditions up till now have you given and you failed in them? Pass ka to hum sabko yaad rehta hai. Main aapko ek baat batau. Mujhe na pass yaad rehta hai na fail. मुझे सिर्फ ये याद रहता है कि कौन सी गलतियां रिपीट नहीं करनी है. आई ओनली रिमेम्बर माई मिस्टेक. ठीक है, वही बताइए कि आपकी कभी कोई ऑडिशन में आपको ऐसा लगा हो, फीडबैक मिला हो एंड यू हैव रियली वर्कड ऑन दैट एंड मे बी दैट वाज योर टर्निंग पॉइंट. नो. मैं आपको एक बात बताती हूँ बहुत ऑनेस्टली, लाइक वेरी कैंडिड एंड रियल, कि ये टर्निंग पॉइंट है ना, फिल्मों में और टीवी सीरियल्स में, नाटकों में होते हैं. रियल लाइफ में कोई एक टर्निंग पॉइंट नहीं होता है. रियल लाइफ में इट इज ऑलवेज, हमेशा ना, आपकी छोटी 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 सक्सेसेस और फेलियर्स, आपके आप उनको किस तरह से अप्रोच करते हो, वो ग्रेजुअली आपके जीवन को मोड़ देता है. आपके जीवन को कोई एक घटना धाड़ करके मोड़ देती है, ऐसा मैंने अभी तक तो नहीं देखा. हाँ, आपके जीवन में कोई बड़ा हादसा हो जाए वगैरह वगैरह, दैट्स अ डिफरेंट थिंग, पर वो रेयर केस सिनेरियोस हैं. तो आपकी लाइफ में कोई एक स्टोरी है ऐसी कभी आपको याद हो या आपको यू बहुत दिल के खास हो, यू रिमेम्बर यू नो व्हाइल डूइंग एनी शूटिंग और यू नो व्हाइल डूइंग एनी ऑडिशन की हाँ सी दिस इज व्हाट आई डोंट हैव टू डू इट फ्रॉम नेक्स्ट टाइम, यू नो आई लर्नड अ लेसन. एज आई टोल्ड यू क्या होता है ना, आप जब ऐसे प्रोफेशन में आते हो, यू टेंड टू बी नॉट ऑनेस्ट, यू टेंड टू बी आर्टिफिशियल.
बिकॉज आप एक्टिंग करने जा रहे हो तो आपको आप नए हो यू आर वेरी न्यू दिस इज फॉर एवरी स्ट्रगलिंग एक्टर एवरी न्यू एक्टर जो एस्पायर कर रहा है मैं सबके लिए बता रही हूँ कि जब आप ऑडिशन देने जाते हो या आप मीटिंग्स करने जाते हैं या इफ यू आर टेस्टिंग योरसेल्फ समवेयर और इवन इफ व्हेन यू आर शूटिंग फॉर द फर्स्ट टाइम राइट यू आर सो नर्वस यू आर सो स्केयर्ड एंड यू आर ऑलवेज नर्वस मैं आज भी मैं सीन करने से पहले नर्वस हां मैं आपसे पूछना चाह रही थी आई एम सॉरी टू इंटरफेयर कि आर यू स्टिल हैविंग दैट स्टेज फियर It's not fear exactly. It's that good nervousness. हम लोग में we call it good nervousness and bad nervousness. The butterfly nervousness. हाँ, नहीं, it's हाँ. not even butterfly. It's absolute. You are actually nervous and it's good. वो होना ही चाहिए. Yes. जब तक आप nervous हो, it's good. जब तक आप nervous हो, you're definitely going to do a good job because you're conscious about it. तो वो तो it's adrenaline basically. तो मेरा माय आंसर वाज कि जितने ऑडिशंस हैं या मीटिंग्स आप शुरुआत में आप आर्टिफिशियल होते हो क्योंकि आपको लगता है मैं एक्टर हूँ मुझे इस तरह से बिहेव करना है मैंने ग्रेजुअली जो एक चीज बहुत इम्पोर्टेंट सीखी जो मैंने पहले भी कहा ऑनेस्टी मैं ये हूँ मैं ऐसी हूँ जब कैमरा शुरू होगा या जब मुझे एक्टिंग करनी है तब मैं ये कैरेक्टर हूँ जो कैरेक्टर आपने मुझे दिया है उसको जो मैंने वर्कआउट किया है तब मैं वो लेकिन जब वो नहीं हूं तब मैं हूं आई डोंट हैव टू बी आर्टिफिशियल आई डोंट हैव टू प्लीज एनीबडी मुझे किसी को खुश करने के लिए बिहेव नहीं करना है मैं जो हूं मैं हूं ये चीज जिस दिन मैंने सीख ली मैं बहुत कंफर्टेबल हो गई मुझे मेरे अंदर की नर्वसनेस रह गई और डर चला गया तो ये आई वुड लाइक टू टेल दिस टू एवरी पर्सन हु इज अ परफॉर्मर चाहे आप सिंगर हो आप म्यूजिशियन हैं आप एक्टर हैं आप जो भी हैं आप अपने काम के वक्त उस वक्त आप उस चीज को प्ले कीजिए उसके अलावा आप अपने आप जो हैं वो रहें लोगों को उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा एंड पीपल विल वेलकम यू इफ यू आर ऑनेस्ट ऑनेस्ट इज द बिगेस्ट एक और ऑनेस्ट कन्फेशन मैं करती हूँ इंटरव्यू स्टार्ट होने से पहले मैं भी नर्वस थी सो दैट मींस इट्स अ गुड साइन इट्स अ गुड साइन नर्वस होना चाहिए या ठीक है मैम सो ओके एज कमिंग व्हाट इज भक्ति राठौर एज लाइक इफ आई वांट टू नेम इट इन जस्ट वन लाइन और यू नो फ्रेम इट इन जस्ट वन लाइन इज शी अ कैरेक्टर लाइक उर्मिला इन बाकरवारी और इज शी अ कैरेक्टर ऑफ you know UV or which you have played in the you know that movie Bhakti Rathod kon hai honestly very honestly kon hai from Sach Baat is a mixture of all the characters she has played ever mere andar maine ab tak nibhaye hue har ek character ka ansh hai aur Urmila to bilkul hai मुझे पता है कि आप बचपन में जब रोती भी थी तो आप कुछ स्टाइल से रोती थी निरूपा रॉय बन जाती थी एंड योर मम्मा यूज्ड टू से ओह डोंट डू लाइक दैट यू नो यू शुड नॉट एक्ट लाइक दिस नॉर्मल रहे नॉर्मल गुजराती में आई डोंट नो गुजराती बट इट यूज्ड टू हैपन इन गुजराती राइट हां कन्वर्सेशन एक कुछ हो जाए नहीं नहीं इट वाज हां आई विल टेल यू ये मुझे पता नहीं आपको कहां से पता चला है बट ये पता चल जाता है ये सच है मैं आई वाज वेरी स्मॉल आई वाज मतलब मैं जूनियर केजी या सीनियर केजी में रहूंगी इतनी मैं 5-7 साल की बच्ची थी और अगर मम्मी ने डांट दिया है किसी बात पे या कुछ और हम रो रहे हैं ये इट्स नॉर्मल तो रोते रोते हम सबके साथ है मेरे को पता है ऐसे ऐसे आई यूज्ड टू वाइप माय टीयर्स लाइक दिस एंड माय मदर यूज्ड टू बी लाइक You cry normal. तू हीरोइन के जैसे क्यों आंसू पोंछ रही है? हाँ. And I was like, हाँ नहीं ये मैंने थोड़ा शर्मिला टैगोर के जैसा किया. Because I was an old. हाँ मैं oldies की फैन हूँ बहुत. मेरे सबसे favorite old movies are my favorite. तो वो ज़्यादा देखा है तो हम रोते भी वैसे थे. और तो एक कुछ भी ओल्डी जो भी आपकी फेवरेट कैरेक्टर हो उसका एक डायलॉग बोल के सुना दीजिए अपने स्टाइल में मेरे स्टाइल में कैसे हो सकता
उनकी स्टाइल उनकी स्टाइल में पहले उनके स्टाइल में सुनाइए, फिर उर्मिला जी के स्टाइल में सुनेंगे। अरे बाप रे। हमें दोनों सुनना है, हमें दोनों सुनना। I'm eagerly waiting. निरूपा रॉय, come on, start. नहीं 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 निरूपा रॉय नहीं, निरूपा रॉय। अच्छा ठीक है, whatever whatever, आपकी जो मर्जी हो। ठीक है ठीक है, I'll give you one. Give me a moment, okay? हाँ sure, take your time, take your time. Till the time all viewers are yeah pushing on and giving all the questions, I'm waiting for them. Madhvi, there are many questions come. माधवी, ये जो तुमने 7 बजे मुझे शाम को बुला लिया है, हम हमारी चाय छोड़कर तुम्हारे लिए तैयार व्यार होकर जो यहाँ आके बैठ गए हैं, और इतने लोगों को तुमने जो अपने साथ जोड़ लिया है, तुम्हें क्या लगता है कि यहाँ पे इन सारे लोगों को घर में अपने अपने कोई काम नहीं होगा? हालांकि ये बात बहुत अच्छी है कि इतने सारे लोग हमारे साथ जुड़ गए हैं और हमारी बातें सुनना चाहते हैं, लेकिन मुझे कभी कभी ये ख्याल आता है कि क्या हेमा मालिनी आती है, परिवार वाले इन लोगों को हेमा मालिनी आती है करते हैं, हेमा मालिनी आ गई। नहीं, दिस वाज देवानंद। अच्छा, ओह माय गॉड, फिर आपने वो वाला एक्शन नहीं किया, आप मिस कर दिया देवानंद। इट वाज जस्ट डायलॉग, और ये क्लोज चल रहा है ना, ऐसा लंबा कैमरा दूर होगा तो यू कैन सी ऑल द एक्शंस। अच्छा, अगर यही उर्मिला जी बोलती बाखरवाड़ी वाली, चलिए वो बताइए उसका क्या मतलब, तो क्या कुछ अपना डायलॉग, एक फेवरेट डायलॉग सुना दीजिए जो भी आपको अच्छा लगता हो। अरे कब से क्या बालकी खाल निकलने बैठ जाती है, डायलॉग सुना दो, डायलॉग सुना दो, डायलॉग सुना दो, हो गया, दिस इज एवरीबॉडीज फेवरेट। माफ कर दीजिए बोजी, माफ कर दीजिए, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच, गुस्सा मत होइए, बट दैट वाज अमेजिंग, दिस वाज अमेजिंग। क्या आपके लिए डिफिकल्ट था मैम ये रोल प्ले करना, जो आपने बाखरवाड़ी में यू नो यू आर प्लेइंग एज अ मदर, सो वाज इट अ वेरी डिफिकल्ट रोल उर्मिला एज अ रोल, और बिकॉज इट इज उर्मिला एज अ रोल, उर्मिला एज अ रोल ऑनेस्टली इतना खूबसूरती से लिखा गया है उसे, आतिश भाई हैज रिटन इट सो वंडरफुली कि इट्स आप घुस जाते हो एज एन एक्टर ना, आप पढ़ते पढ़ते घुस जाते हो उसमें, इतना खूबसूरत लिखते हैं वो। और कोई चीज सबसे पहले पेपर पे बनती है, स्क्रिप्ट पर, वो अगर वहां इतनी खूबसूरत बन जाए ना, तो मेरे जैसे एक्टर के लिए बहुत आसान होता है उसके अंदर घुस जाना, इज व्हाट आई थिंक। एंड सेकेंडली माय को एक्टर्स आर वंडरफुल, स्पेशली परेश भाई, परेश जी इज दैट इज महेंद्र, परेश जी इज आउटस्टैंडिंग ह्यूमन बीइंग, मतलब मैंने उनके जैसा ह्यूमन बीइंग नहीं देखा है कभी लाइफ, इज वंडरफुल, एंड को एक्टर के तौर पे ऑल्सो ही इज माइंड ब्लोइंग। सो ये है आपका कैरेक्टर, या आई रियली लव इट, आई रिमेंबर that picture when I had come on the sets with you, which looked on the same dress, right? Yeah, the same dress. That's right. The same dress. So it's more of a teamwork, very honestly. Okay. So, आप एक बात मुझे बताइए कि what is the parameter? How you decide about the role that yes, you have to do this kind of a role or you don't have to do this kind of a role? Is it the length of the role? Is it the director? Is it the producer? Or is it absolutely your, you know, acting caliber? How do you, you know, judge it? I must not use the word judge it, but what are the parameters you decide to, yes, you know, do a role, a particular role? It can be any role in any film or theater or, you know, in Dollywood, Bollywood, anywhere. It's totally the role, very honestly. आप project चाहे उसका tenure छोटा भी हो, it doesn't matter. मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता. मुझे पता है कि मुझे acting करनी है, उसमें फिर मेरे पास 4 dialogue है, मेरे पास 40 dialogue है. नहीं, I will never judge a character by its lines. वो बहुत गलत है. And I think as an actor, it's so inconfident. मुझे ऐसा लगता है कि मैं अगर character का या role का length देखूंगी,
तो मतलब मुझे अपनी एक्टिंग पे भरोसा नहीं, मुझे अपने टैलेंट पे भरोसा नहीं. इनफैक्ट आई विल टेक इट अप एज अ चैलेंज कि इसमें या एक सीन है फॉर एग्जाम्पल, देयर इज अ सीन कि मेरी कोई लाइन नहीं है, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता. ऑन द कॉन्ट्ररी आई विल बी मोर एक्साइटेड अबाउट द सीन बिकॉज मुझे डायलॉग बोले बगैर एक्टिंग करनी है. आई एम सपोज टू प्रूव माई सेल्फ बेटर एंड दैट शुड बी सो, दैट शुड बी सो. और कितनी कितनी बार ऐसा होता है कि आप एक फिल्म देखते हो एंड यू डोंट रिमेम्बर characters which have longer roles, but you remember one character which has only one scene, but the scene was outstanding. Outstanding. Itna badhiya scene tha. Wo comedy ho sakta hai, wo tragedy ho sakta hai. It can be drama, it can be anything. But sometimes aap mujhe bataiye ki bade bade stars guest appearance ke liye kyun aate hain? Aate hain. Definitely. Aate hain. Because sometimes a very small role is a very strong role. Or it has. बहुत गहरी छाप जोड़ के जाते हैं. हाँ, एंड इट हैज अ लॉट ऑफ कैलिबर टू परफॉर्म. उसमें स्कोप ज्यादा होता है. मैं स्कोप देखती हूँ. मैं इट्स लाइक जजिंग अ बुक बाय इट्स कवर. क्यों ऐसा करेगा? अच्छा ये बुक मोटी है या इसका कवर ऐसा है तो ये अच्छी होगी. नहीं, आई विल गो बाय द कंटेंट ऑफ इट. वेरी नाइस, वेरी नाइस. दिस इज व्हाट आई वांटेड टू हियर. सो अप टिल नाउ व्हाट वाज योर चैलेंजिंग रोल व्हिच यू रियली लाइक्ड इट, व्हिच यू लाइक प्लेइंग? ऑल All. I have never had a role which is not challenging. और अगर गलती से मेरी थाली में अगर ऐसा कोई रोल आ जाए जो चैलेंजिंग नहीं है, मैं उसको चैलेंजिंग बना दूंगी. I will make sure that I add to it. I add to it. मतलब ये मेरा काम है. अगर मैं if I'm a chef and you tell me कि मुझे चाय बनानी है, मैं chef हूँ ना, मैं उसमें मेरी जान डाल दूंगी. आई विल मेक श्योर दैट यू डोंट फॉरगेट दिस चाय. इट्स जस्ट चाय, बट आप जिंदगी में ये चाय ना भूलो, ऐसी कोशिश मैं करूंगी. तो वो मेरे लिए चैलेंजिंग हो गया ना, क्योंकि आपने मुझे बहुत सिंपल चीज दे दी. इट्स लाइक दैट. तो आई मेक श्योर दैट आई डू दैट. वेरी गुड. आई एम वेरी इंप्रेस्ड विद दिस आंसर मैम. One more question. Is it easy to, you know, really make people laugh or cry? I have had this question so many times. It's okay. One more time. It's now you're more experienced. One more time with experience. Nahin, the answer is fact. Answer hai na, iska jawab jo hai, wo sach hai. To wo anubhav se badlega nahin. बहुत सिंपल चीज है कि आप अपने काम में जब जान डालते हो, यू पुट योर हार्ट इन इट, यू बिलीव इन इट, आप उसमें विश्वास रखते हो, वो आसान है. जिस दिन आपको उसमें विश्वास नहीं है या आप अपनी जान नहीं डालते हो, वो बहुत मुश्किल है. वो चाहे रुलाना हो या वो हंसाना. वो तो सही है. एंड ऑफ द बीट एक ये सुनना चाह रही हूँ मैं, ये सुनना चाह रही हूँ मैं. ऑफ द बीट, ऑफ द बीट ये सुनना चाह रही हूँ. तो आप मुझे बताइए कि कितनी चैनल्स कॉमेडी सर्व करती है और कितनी चैनल्स ट्रेजेडी सर्व करती है, उस पे से पता चल जाएगा कि कौन सी चीज ज्यादा मुश्किल है और कौन सी आसान. एक्चुअली राइट, आई वुड नॉट लाइक टू कमेंट ऑन दैट. लेट्स लीव इट. Okay, so Bhakti ji or mom is a very prominent figure, right? Yes. She is VP North Mumbai and Jihari BJP and works for BFC, right? The Central Board of Film Certificate, and also she is a social activist. So, kabhi aapko laga ki you are inclined towards doing being like your mother and leave the acting line and join her? Nahin. Or in future you want to do that? I haven't thought of it. Nahin. You haven't thought of it. I always live in the present. I concentrate on what is in my plate, and I concentrate very hard on doing the best jo mere samne hai, jo mere paas hai, jo mere samne aa raha hai. Main usko mera 101% देती हूँ. अगर मैं आगे के बारे में, मैं जनरली सो आई वुड लाइक टू शो योर मॉम्स पिक्चर.
She is Neela Soni ji, Bhakti ji's mom. Yeah. I believe ke life आपको जो अपॉर्चुनिटीज देती है ना, आप उसमें हो सके उतना अपना बेस्ट कीजिए. आप उसमें जो दे सकते हैं, जितना दे सकते हैं जरूर दीजिए. फिर वो जहाँ ले जाता है ना, उस जर्नी का मजा. पर आप एक्टिंग नहीं छोड़ेंगे ना? एक्टिंग तो नहीं छोड़ेंगे ना? यू विल बी स्टिकिंग इन टू दिस लाइन. एक्टिंग मुझे नहीं छोड़ेगी. अच्छा भाई, ठीक है, ओके. ईदर वेज थैंक यू. ओके, सो तिहाई गुजराती अवार्ड had recognized you as the best actress for Two Idiots, I guess. That's the role. What is the role in that you have played, and it is, why, it how is, it got recognized? It is a young girl who's got married. Ab hamare yahan, hamari country mein ladkiyan 20-22 saal ki umar mein shaadi ho jati hai, kabhi 19 saal ki umar mein bhi shaadi ho jati hai. And it's not just about two people living together in our country. Our country has a culture of grihasthi. Marriage ek institution hai hamari country mein. To jab aisa ek institution, ek ladki jab 19, 20, 22 saal ki hai aur uske kandhon par aa jata hai, tab it is always, it's more like a husband and wife na of that age. They are growing together. Wo saath mein badh rahe hain. तो एक मर्द में आने वाले चेंजेस और एक औरत में आने वाले चेंजेस अलग होते हैं. हर सिचुएशन को मर्द अलग हैंडल करता है और औरत अलग हैंडल करती है. Absolutely. और ये साइकोलॉजिकल फैक्ट है कि लड़कियां कम उम्र में ज्यादा मेच्योर्ड हो जाती है और लड़कों को मेच्योरिटी आने में थोड़ा समय लगता है. इट्स सब सुन रहे हैं आपके फैंस. हाँ, but it's a medically proven thing. मतलब ये मैं मैंने invent नहीं किया. नहीं बोल रही हूँ, doctors की association ने काफी you know सोचे समझे you know जांच पड़ताल करके it's the fact which is you are putting. It's basically yeah, it's basically a psychological fact. तो ये चीजें शादी के बाद का जो पहला साल होता है वो जनरली इट्स द टफेस्ट ईयर ऐसा कहा जाता है. इट इज अ वेल नोन फैक्ट कि शादी के पहला साल, बिकॉज यू आर गेटिंग टू नो ईच अदर, आप एक दूसरे के रिएक्शंस बहुत सारी चीजों में पहली बार देख रहे हैं, आप एक दूसरे के बारे में बहुत कुछ पहली बार जान रहे हैं. वो जो एक जर्नी है ना पहले साल की, अब उस जर्नी में अगर एक लड़का जो 26-28 साल का है और एक लड़की जो 20-22 साल की है, ये दो अकेले उस जर्नी में फंस जाते और वो उसको पार करते हैं. और जबकि मर्द को हमेशा ये एक नोशन रहता है कि मेरी बीवी मुझसे छोटी है, उसको मुझसे कम पता है और शी इज नॉट येट मैच्योर्ड. बुरी तरह नहीं, वो लोग नहीं, मतलब ऐसा सोच है, ऐसी सोच है. इट्स अ हस्बैंड्स अच्छी तरह ही सोचते हैं, वो बुरी तरह नहीं. वो बेचारे अच्छी तरह सोचते हैं कि बेचारी अभी छोटी है, उसको कहाँ पता है, वो शी इज नॉट मैच्योर्ड. लेकिन जब लाइफ की कुछ सिचुएशंस आती हैं, आपकी मैरिड लाइफ में कुछ सिचुएशंस ऐसी आती है जहां पे एक्चुअली पता चलता है कि दोनों में मैच्योरिटी किस में ज्यादा है. अब ये जो पूरी जर्नी है ना, ये जर्नी टू इडियट्स प्ले में बहुत कॉमिकली निकाली गई थी. इट वॉज वेरी ह्यूमरसली रिटन, बहुत खूबसूरत लिखा गया था. एंड ये जर्नी हम लोगों ने उसमें दिखाई थी एंड इट वॉज ड्रामेटिक, इट वॉज कॉमेडी, इट वॉज इमोशनल. वो जो रोल प्ले करना था, दैट शी इज एन इनोसेंट गर्ल, वो इतनी बच्ची है. आप यू एक्चुअली फील दैट शी इज अ चाइल्ड, बट व्हेन हर थिंकिंग, हर थॉट्स कम आउट वेरी कैजुअली, दे आर सो मैच्योर्ड, दैट इज व्हेन यू कम टू नो देयर इज मोर डेप्थ इन दिस पर्सन. इट नीड नॉट बी ऑन द फेस. सो इट वाज अ डिफिकल्ट कैरेक्टर फॉर मी. इट वाज अ वेरी डिफिकल्ट कैरेक्टर फॉर मी, क्योंकि मुझे वो दिखाना नहीं है लेकिन मुझे जताना है. और वो प्ले, इट वाज अ सुपर हिट प्ले. वी डिड, हम लोगों ने तकरीबन 1200-1500 शोज किए उसके. वी ट्रैवल्ड ऑल द कॉन्टिनेंट्स, वी डिड 9 कंट्रीज विद इट. वी ट्रैवल्ड अ लॉट विद द शो फ्रॉम ऑल. सो दैट्स व्हाई यू आर बीइंग यू नो अवार्डेड फॉर द बेस्ट एक्ट्रेस फॉर दिस. प्रोबेबली आई मैं तो सोचती हूँ कि मेरा हर एक रोल इतना खूबसूरत लिखा गया था, तो मुझे तो सारे बहुत अच्छे लगते हैं.
अब कोई किसी एक आध दूसरे को अवार्ड देता है तो मैं उसको खास नहीं बनाऊंगी. ओके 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 ठीक है मैम. आई थिंक इस पिक्चर के बारे में आप कुछ कहना चाहेंगे? आई सी हैव हाँ मैं आपको बताती हूँ. ये मूवी हम लोगों ने साइन की थी बिकॉज देयर वाज असरानी जी. द मूवी वाज अ वंडरफुल स्टोरी. इतनी खूबसूरत लव स्टोरी प्लस सस्पेंस थ्रिलर था. बहुत खूबसूरत मूवी थी. इसके जो डायरेक्टर थे सुभाष जी, ही वाज अ वेटरन इन गुजराती सिनेमा. और ये मूवी को काफी साल हो गए, मेरे ख्याल से 8 साल पहले हम लोगों ने इसे शूट किया है. हाँ 8 साल. व्हाट्स द नेम ऑफ द मूवी? एक्चुअली आई एम नॉट एबल. दिस वाज नॉट सपोज्ड टू बी द नेम ऑफ द मूवी. ये कुछ इन लोगों ने कुछ भलता ही डाल दिया. मैं आपको पूरी कहानी बता रही हूँ इसकी. ये हम लोगों ने शूट किया 3 दिन. वी शॉट फॉर द मूवी फॉर 3 डेज. इट वाज अ वंडरफुल अवार्ड विनिंग स्क्रिप्ट. 3 दिन शूट करने के बाद हमारे डायरेक्टर फेल सिक. ही वाज एजेड. ही फेल टेरिबली सिक एंड ही वाज बेडरिडन एंड वी हैड टू शट द मूवी. तो हम लोगों ने हमारे आगे के पैसे भी मैंने तो नहीं लिए. आई टोल्ड देम नॉट टू पे मी बिकॉज द प्रोड्यूसर वाज गोइंग इन अ लॉस. और आई वॉज वेरी सॉरी अबाउट द होल थिंग. कुछ 2-3 साल बाद मुझे सडनली पता चलता है कि ये मूवी के सीन्स उठाकर जो 2-3 दिन में शूट हुए थे, द मूवी वॉज गोइंग टू बी शॉट फॉर 1 मंथ. 1 महीने का था शूटिंग, उसमें से 3 दिन हुए तो कितने कम सीन्स शूट हुए होंगे. वो सीन्स उठाकर कुछ भलता ही कुछ कहीं किसी ने और शूट करके रखा है, किसी ने कुछ और शूट, ऐसे कुछ 4-5 चीजें मिलाकर इन लोगों ने यूट्यूब पे चढ़ा दिया इसको. एंड मुझे काफी टाइम के बाद पता चला. आई वाज लाइक व्हाट. एंड समबडी सजेस्टेड के आई शुड गो यू नो आई शुड आस्क देम टू टेक इट डाउन या मैंने कंप्लेन करनी चाहिए या आई शुड प्रोबेबली फाइल अ केस. एंड मैंने सोचा क्यों क्यों कोई बेचारा शायद अपने कुछ खोए हुए पैसे खड़े करने की कोशिश कर रहा है और वो मेरा नाम असरानी जी का नाम यूज कर रहा है और शायद उनकी जरूरत मुझसे ज्यादा है. आपको नहीं पता है किसकी जरूरत क्या है लाइफ में. यू डोंट नो मैं क्यों उसके जस्ट बिकॉज आई एम अफ्रेड. मैं क्यों, मुझे डरने जैसा कुछ है नहीं. किसी भी देखने वाले को समझ में आता है कि ये कुछ 4-5 चीजें मिलाकर लगा दिया है. प्रोड्यूसर ने बेचारे ने कुछ अपना पैसा खड़ा करने के लिए बेचारे ने कुछ जोड़ तोड़ के डाल दिया यूट्यूब पे. अच्छी बात है, नहीं मिले हो तो मतलब मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता. बेचारा मेरा फोटो यूज कर रहा है, दैट्स वेरी सैड. फायदा हो रहा हो तो गुड यार. ठीक है, दैट्स फाइन, दैट्स फाइन, दैट्स फाइन. अच्छा ओके मैम, वन मोर पिक्चर आई वुड. ये कौन है? हु इज दिस? हु इज दिस? दैट्स मी. आई नो दैट्स यू, बट व्हाट इज दिस कैरेक्टर? व्हाट इज दिस रोल? व्हेयर डू यू प्ले? व्हाट्स द स्टोरी? दिस इज ये हाँ हर कोई जानता है, भाखरवाड़ी जो कोई देख रहा है. आई वॉज प्लेइंग अ मेल कैरेक्टर. ये एक्चुअल लुक नहीं था, दिस वॉज वन ऑफ द लुक्स दैट वी वर टेस्टिंग. जो फाइनल लुक हमने लिया था उसमें तो मैं रिकग्नाइज भी नहीं होती हूँ, आप मुझे पहचान ही नहीं सकते. वो लुक इतना इतना वंडरफुल हो गया था. सो इट वॉज ताओ व्हेन उर्मिला बिकम्स अन्नाज ताओ. और वो अन्ना के पास कुछ काम करवाना चाहती है तो वो अन्ना का ताऊ बनकर उसकी आत्मा बनकर उसको डराने के लिए आ रही है. ताऊ बहुत बूढ़ा है. ताऊ बहुत टिपिकल कट्टर है. इज वेरी ट्रेडिशनल, बहुत मराठीवाद है. इज अ वेरी प्राउड महाराष्ट्रियन वगैरह वगैरह. सो इट वाज एब्सोल्यूट ऑपोजिट ऑफ उर्मिला एंड इट वाज अ फन राइड फॉर मी. इट वाज अ वेरी डिफिकल्ट रोल अगेन, बट बहुत खूबसूरत था और बहुत लंबा चला. ये बहुत लंबा चला. हम लोगों ने इसके प्रोमो. आई थिंक आई रियली लाइक्ड यू इन दिस रोल. आई मीन यू लुकिंग सो डिफरेंट. इट्स वेरी नाइस. आई वांटेड टू ब्रिंग इट टू हाईलाइट. ओके मैम, व्हाट अबाउट दिस वन? इट सेज व्हाट्स अप जिंदगी. दिस वाज अ नाइस मूवी. इट वाज डायरेक्टेड बाय. व्हाट्स योर रोल इन दिस?
It was directed by Manoj Lalwani. He's a Hindi film producer and director has been, and veteran. And it's mm-hmm. a good story. It's more about, it's basically four couples. Char alag alag couples ki lives interconnected hai. And it was a very modern story. And my role was, I think you have to watch the movie. My role, you know, you can't describe the role. It's very yes. interesting. It's nice. Okay. It's a nice movie. So I've been receiving many questions. Can I put it across, man? Yes, please. Yeah. Sub TV fan page. Ma'am, what you will do other than acting? Other than acting, I write. Main likhti hun. She's a writer. Okay. She's a writer. And then it says, Bhakti ma'am, what will you do other than acting? Please reply the same thing. Okay. How is your experience working in front of the camera? And what is your worst experience? This is Sainath. Sainath, hi. Working in front of the camera. It's like, yeah. That's when my life starts. सुबह उठ के चाय पी के काम पे जाती हूँ, वहां मेरा दिन शुरू नहीं होता है. मेरा दिन शुरू होता है जब मैं कैमरे के सामने आती हूँ. दैट इज एग्जैक्टली व्हेन माय डे स्टार्ट्स. सो दैट इज माय एक्सपीरियंस. इफ आई एम इन फ्रंट ऑफ द कैमरा, आई एम अलाइव. मैं जिंदा हूँ. मैं कैमरे के सामने नहीं हूँ तो मुझे नहीं पता है. एंड व्हाट इज योर वर्स्ट एक्सपीरियंस? देयर इज नो वर्स्ट एक्सपीरियंस. एक्सपीरियंस मुझे तो ऐसा कोई याद नहीं है वर्स्ट एक्सपीरियंस. Okay. Thank God. So all. Thank God. Happy, happy. Can we start a rapid fire round? Oh, sure. Yeah, no? I think we have time for that. Yeah. Okay. We have time for that. Okay. So let's start. One word answer. Okay. Director, producer. Director. Tea or coffee? Tea. Mom or dad? नहीं, नेटवर्क अभी. या आई कैन हियर. मॉम और डैड? मॉम डैड. यू लिस्निंग? डांसिंग और सिंगिंग? डांसिंग और सिंगिंग. आई एम अ बैड सिंगर बट सिंगिंग. Western outfit or Indian outfit? Indian outfit. Aha. Okay. Gujarati language at home or Hindi language at home? Abhi, after marriage, I have multiple languages in the house. I'm married to a Maharashtra. Okay. So I speak, my husband speaks mm-hmm. wonderful Gujarati. I speak very good Marathi. Okay. We both speak a lot of English mm-hmm. and Hindi. So, I speak four languages in the house right now. What but are I the four languages? Gujarati, Marathi, Hindi and English. Oh, okay. Gujarati, Marathi, Hindi and English. My God. Okay. Comedy role or serious roles? Comedy. Comedy. First day of your first shoot. Hectic? Nervous? Nervous. Nervous. Okay. Your school crush. First school crush. Yes? No. My God, I had so many crushes in school. मुझे पहला याद ही नहीं. First. मुझे पहला याद ही नहीं है. मुझे बहुत crushes थे. क्या बात है यार. मुझे सच में. Okay, movie. आप बताना नहीं चाहते हो. That's okay. आपको याद है. नहीं नहीं मैं बताऊंगी तो उल्टा. हाँ गड़बड़ हो जाएगी. अभी नहीं, नहीं गड़बड़ क्यों होगी. उसमें क्या है? आई विश आई कुड रिमेम्बर. मुझे नहीं, कुछ तो याद होगा. सच में नहीं याद है. पहला तो मुझे. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन. लेट्स स्किप दैट. मूवीज और सीरियल्स? मूवीज. पात्रा ढोकला और खांडवी मेथी थेपला?
Khandvi Methi Thepla. Mm-hmm. Married or unmarried? Married. Bright colors or pastel shades? I like bright colors, but my husband loves pastels on me, so pastels. Oh my gosh, he'll be happy after listening to this. Okay, so blue or pink? Blue. Blue. Okay, I think I'm done with my rapid fire round. That was easy. So that's it. That was easy. So, okay, coming to a very, I think, marriage jaane ka time aa raha hai. So, let's, without lockdown, COVID, or, you know, recently this issues have started happening wherein, you know, elephant was, you know, being given a bomb in the mouth and, you know, okay. So, what is the message that you want to give to your fans or viewers regarding COVID, how to stay safe and, you know, what can be done? Of course, we all living in a family now together with love and fun. But that's really sad what is happening with the animals. Very honestly, na, is waqt, jaise jaise samay aage bad raha hai, like the era I'm talking about. Jaise jaise ye 2020 hai, 2030 aayega, 2050 aayega. Jaise jaise ye prithvi, ye pura earth aage bad raha hai, we are losing two things majorly. Ek hai humanity, aur dusra hai dusro ke bare mein sochna. वो चाहे रोड क्रॉस करते वक्त हो या अगर आप यू नो व्हेन आई एम फिनिश्ड ईटिंग एंड आई एक्चुअली हैव टू चपातीज लेफ्ट और व्हेन आई एम मेकिंग चपातीज तो आई वांट टू मेक टू मोर समटाइम्स बिकॉज आई थिंक ऑफ द डॉग्स अंडर माय बिल्डिंग एंड आई वंडर हूज गोइंग टू फीड देम व्हेन एवरीथिंग इज नॉट गोइंग आउट द रेस्टोरेंट्स आर क्लोज्ड हूज गोइंग टू फीड देम चाहे वो उनके बारे में सोचना हो चाहे वो एक दूसरे के बारे में आप घर में हो आप बोर हो रहे हो क्यों आप अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करके खुश नहीं है आई एम वेरी हैप्पी इट्स सैड इट्स द सैड रीजन कि जिसकी वजह से हमें घर में रहना पड़ रहा है बहुत बुरा रीजन है लेकिन मैं उसकी पॉजिटिव साइड देख रही हूँ कि मैं अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर पा रही हूँ मेरी फैमिली मुझे देख पा रही है 24 घंटे जो उनको नहीं मिलता है वो मुझे मिस करते हैं मैं उनको वो समय दे पा रही हूँ वो मेरे हाथ में खाना कब खाने वाले थे मैं वो दे पा रही हूँ आई एम एबल टू शेयर थॉट नो देयर इमोशंस नो व्हाट दे फील व्हाट दे थिंक सो व्हाई नॉट तो ये हम करेक्ट सिर्फ हमारे बारे में सोचने लगे हैं विद टाइम जैसे जैसे युग आगे बढ़ रहा है हम सिर्फ हमारे बारे में सोचते हैं आई थिंक अब शुरुआत करनी बहुत जरूरी है कि हम दूसरों के बारे में भी सोचें ये पैंडेमिक सिचुएशन सिर्फ हम पर नहीं है सभी पर है अगर हम ध्यान रखेंगे तो सिर्फ हम नहीं बचेंगे लोग भी बचेंगे सो इट्स जस्ट अबाउट डेफिनेटली वी नीड टू केयर राइट बट आई रियली फील सैड अबाउट द एनिमल्स थिंग व्हिच इज हैपनिंग लाइक कल इट वाज एलिफेंट देन इट इज काउ You know, why is this they have started for, you know, animal thing? Kyun unko maar rahe hain? What is the benefit they're getting out of it? What is this? Agar, I can't hear you, ma'am. Mujhe nahi lagta hai. Can you hear me now? Hello? Hello? Can you hear me? Yeah, I can hear you, ma'am. Yes. See, honestly, aap kisi ko nuksan pahunchane jaate ho, usme aapka fayda kaise ho sakta hai? I don't know. It's sick. It's ye. You need a project. ताकि आपके दिमाग में ये खाली दिमाग शैतान का घर जैसी बात है. आप कुछ सीखो नया. अपने आप को कुछ नया सिखाइए. अभी भी लोग समझ नहीं रहे. Busy कीजिए. नहीं आप. You need a project. You need to do something. अगर आपको bore हो रहा है तो लोगों को नुकसान पहुंचाने की बजाय कुछ और सोचिए. कुछ constructive सोचिए. And it's. I think a lot of environment aapke aas paas jo rehta hai na aapke parents aapke friends aapke brothers sisters I think a lot of people need to take responsibility
for the actions of a few. You influence, you have the power of influencing others. Influence others around you in a good way. अगर आपको लगता है कि आपके आसपास के इंसान के दिमाग में शैतानी ख्याल आ रहे हैं या ऐसे विकृत विचार आ रहे हैं या कोई ऐसा कुछ करने की सोच रहा है या ऐसा कुछ भी कोई डिप्रेस्ड है फ्रस्ट्रेटेड है आप प्लीज उसे हेल्प कीजिए अगेन केयर फॉर देम एंड डोंट लेट एनी डिजास्टर हैपन आई थिंक कोरोना हैज रियली टॉट अस टू स्टे टुगेदर बट आई थिंक अभी भी लोगों को इतना समझ में नहीं आया कि यू नो एनिमल्स आर आल्सो यू नो अ काइंड ऑफ अ लिविंग you know not animals ho plants ho kisi plants ho sabke andar jaan hai they need to take care why are they harming them nahi mujhe itna kuch hone ke baad bhi nahi mujhe samajh mein aata hai ki kisi aap apni body ke alawa kisi bhi body ko nuksan kyu pahunchaoge ya apne soul aur mind ke alawa aap kisi ke mind ya soul ko nuksan aap kyu pahunchaoge ab mujhe ye psychology samajh mein nahi aati I think they need a project they need to be find out first who are those people who are really you know need to put back to school see honestly law and government is going to do everything that they can fortunately we have some wonderful organizations in India is a very sensitive and a very compassionate nation it's a wonderful nation to find they're going to do something sensitivity everything तो मुझे नहीं लगता कि दिस इज गोइंग टू गो विथ एनी काइंड ऑफ इनजस्टिस बट माय पॉइंट इज जस्टिस की बारी क्यों आने देनी है व्हाई कांट वी हैव प्रिवेंशन एंड प्रिवेंशन गवर्नमेंट नहीं कर सकती वो लोगों पे नजर थोड़ी रखेगी या लॉ नहीं कर सकता इट्स अबाउट ह्यूमैनिटी इफ आई नो समबडी मैं किसी को भी जानती हूँ जो फ्रस्ट्रेट हो रहा है या डिप्रेशन में आ रहा है या जिसके दिमाग में बुरे ख्याल आ रहे हैं मैं आई विल टेक इट अप एज माई रिस्पॉन्सिबिलिटी टू करेक्ट दैट पर्सन to bring that person back to positive thoughts to ye humko as civilians as humans we will have to treat each other with so much of compassion that we develop that feeling into others also correct I thanks for sharing so much ma'am asking me I'll yes do you read question. do you like reading or acting or acting I love both equally Saumil Sareen ji Saumil Sareen आपने बहुत सारी बार पूछा आई हैव नोटिस्ड दिस ट्वाइस थ्राइस नाउ यस एंड आई एम मिसिंग बिस्किट ऑफ कोर्स और मुझे रीडिंग और एक्टिंग में एक्टिंग मेरी जान है रीडिंग मेरा खुराक है इट्स माय फूड तो मुझे दोनों बहुत पसंद है मैं खाती हूँ मैं जिंदा रहती हूँ सो आई रीड आई एक्ट आई लव बोथ ओके समबडी इज आस्किंग मैम व्हेन इज योर बर्थडे इट्स पब्लिक नॉलेज Research. Ma'am, Google doesn't work when birthday comes for a girl. Hey, I don't know this. It does. Unfortunately, it doesn't work the correct date of birth. My birthday is exactly 1 month. 1 day short of 1 month from now. Oh, I hope aapko answer mil gaya hoga. And somebody did also ask in the rapid fire round, school or college? College. Why? I found my best friend in college. Her name is Pooja Arambhan, and she is my love. Oh, really? Okay. So, thanks a lot, ma'am, for sharing your thoughts. And last, me, आपसे एक request है. If you want to sing few lines, I mean, can you sing few lines, or can you, you know, no? प्लीज आपने बोला ना डांसिंग और सिंगिंग में सिंगिंग आई एम अ नो नॉट 6 जून डार्लिंग इट्स 6 जुलाई आज 7 जून है 6 जून नहीं मैं गाऊंगी तो मैं आई एम अ बाथरूम सिंगर आई सिंग ओनली व्हेन आई एम अलोन आई एम कुकिंग ओके एनी पोएम व्हिच यू रिमेंबर कैन यू जस्ट यू नो शेयर इट विद योर फैंस एंड व्यूअर्स जो भी आपने कुछ अपने हाथों से लिखा हो यू नो आई कांट हियर यू मैम आई सेड मेरे पास अभी है नहीं आई हैव रिटन बट आई डोंट हैव एनीथिंग विद मी राइट नाउ आई वुड हैव केप्ट इट रेडी सॉरी सर सॉरी बट यस देयर इज वन पोएम कॉल्ड द एबॉट ऑफ एबरब्रॉकहॉक ये आपको ऑनलाइन मिल जाएगी
बहुत पॉपुलर पोएट की पोएम है. इट्स अ इंग्लिश पोएम, एबॉट ऑफ एबरक्रॉम्बी. बहुत, इट्स अ बैलेड, इट्स अ ब्यूटिफुल पोएम एंड इट्स वन ऑफ माई फेवरेट्स. मैं आज भी कभी कभी उसको निकाल के पढ़ती हूँ. एंड गुजराती में मेरे सबसे फेवरेट गजलकार या पोएम I'm really sorry, everybody. It's I think we were more than an hour with this session, and it just got ended of its own, and it's just not right to leave the interview in between like that. And I want Bhakti ji to join once again. Bhakti ji, can you please join once again? I'm waiting for her. I'm so sorry, it just ended of its own. I think we were talking for more than 1 hour. So, I'm just waiting for her. I'm just waiting for her. I hope everybody is liking What's Your Story by Madhuri. And please share your valuable feedback on my Insta, at my messages, on Facebook. And do let me know what improvements I can do. Yes, I am good. I'm good, sir. I'm good. Thanks. I think it just ended over. She's not here. So anyways, guys, I would like to thank all my viewers and my friends for watching my show. Please do give me your valuable feedback through Insta, messaging, WhatsApp. And yeah, sure, Mr. Sainat wants to be in the live. Okay. Yes, sir. How are you? I'm good, ma'am. How are you? I'm fine. Good to see you. How do you like the show? How was Bhakti ji? Yes, ma'am. The show was really very nice. And, okay. I asked a few questions, but unfortunately, there was very less time. So yeah, actually, the video ended of its own because we had so many questions and the time was limited. So we had to... Just, I couldn't even, bid bye to her. I understand. Fine. So, any valuable feedback you want to give me, sir? How do you like it? No, that's fine now. Really we're good. Hoping to see you next time soon. Yeah, you can also share your story very soon. I'll be making a group and I want viewers also to share their story because hame kabhi kabhi lagta hai, we hardly smile, we hardly feel small stories in our life. We just forget to, recollect them. So when we go back into our life, we surely, kind of see them. So I want everybody to at least write their stories and, personal message it to me, either on Insta or Facebook Messenger. And who knows, somebody's story would be on What's Your Story by Madhuri. And I will be looking forward to again see Mr. His name. Anoop ji. Anoop ji is in demand. Okay, Anoop ji is already here. He's looking. He joined. Anoop ji, you are in demand. Oh. Okay, he is here. I already waved a hi to him. Okay, I'll definitely make a point that we'll make a Anoop ji series 2. Okay, and that time you all can seriously, he'll pick up all the questions from you all instead of asking me. And lots of singing. Yes. But I really want to thank Bhakti ji. Thank you, Sai ji. I would like to, stop the discussion here and just, continue. Yes. Thank you for joining. Bye-bye. Thank you for joining. Thank you.
So, yes, guys. I would like to end my show here, but every ending has a beginning. So see you soon with another, you never know, many celebrity or a singer or a, distinguished personality from various segments we choose. And I'm hoping soon to see you all next time. You'll be notified. And do please follow me at my Facebook page, my Insta, and YouTube. The links will be, on my Insta page. You can find them. Thank you so much, viewers. Thank you so much. Keep loving me. Keep supporting me. I need your wishes and blessings. Thank you.